हेलो दोस्तों, मैं गुरदीप सिंह श्री साईं पेट वर्ल्ड के नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज सबसे पहले तो आप सभी को श्री साईं पेट वर्ल्ड की पूरी टीम की तरफ से और मेरे यानी कि गुरदीप सिंह की तरफ से दिवाली की बहुत बहुत सबको शुभकामनाएं। हैप्पी दिवाली। इस दिवाली पे सबसे ज़रूरी मैं आपको एक मैसेज देना चाहता हूँ कि दिवाली पे जो हम पटाखे चलाते हैं उनसे हमें अपने पेट्स को सेव करना है। दिवाली के जो पटाखे हैं, उनके जो धमाके हैं, उनसे हमारे पेट्स जो हैं ये डर जाते हैं, तो पैनिक हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे केसेस मैंने सुने हैं कि दिवाली के ऊपर हमारा पेट भाग गया जी, वो डर के पटाखों की शोर से भाग गया, वो हमें मिल नहीं रहा, तो पता ही वो कहाँ गया, क्या हुआ उसका। और कई जो जिनकी किस्मत अच्छी है उनको 2-2, 3-3 दिन बाद मिल भी जाते हैं। तो ये तो हुई घर वाले पेट्स जो हम घर में रखते हैं, जैसे हमारे पास ये है। तो अब एक बहुत ही चिंताजनक बात है, इनके लिए तो मैं बैठा हूँ, इनके मैंने आपको मैसेज दे दिया, लेकिन जो स्ट्रे डॉग्स हैं जो गलियों में बैठे हुए हैं उनका कैसे हो, तो उनकी केयर भी हमने करनी है। हमारे बच्चों को जो ये गलतियां करते हैं, या बड़े भी कई बार मैंने देखा कि गलतियां करते हैं, वो क्या करते हैं, पटाखे को आग लगाते हैं, बम को आग लगाते हैं और उनकी तरफ फेंक देते हैं कि हमें मज़ा आएगा, लेकिन वो बेचारे डर जाते हैं और बहुत सारे तो ऐसे भी हैं शायद उनकी मौत भी हो जाती है। तो ये काम हमें नहीं करना है, इस काम से ज़रूर बचिए। जैसे ये हमारे घर के पेट्स हैं, वो भी हमारे पेट्स हैं, वो भी हमारी जिम्मेदारी है, तो उनको भी हमने सेव करना है। तो पटाखे जो हैं वो चलाओ, कम चलाओ, ताकि हमारा एनवायरनमेंट भी ठीक रहे। एनवायरनमेंट का हाल आप सबको बताने की ज़रूरत नहीं कि क्या है इस समय, तो उसके लिए भी आप अवेयर हो। मेरा ये वीडियो बनाने का यही मकसद था कि आपको एनवायरनमेंट के लिए भी अवेयर करूं और अपने पेट्स के लिए भी अवेयर करूं, ताकि ये भी उससे सेव हो सकें। सेव घर वाले पेट्स कैसे सेव होंगे, इनको आप घर के अंदर कोई ऐसी जगह, कोई ऐसा रूम जहां पे आपको लगे कि यहाँ पे पटाखों की आवाज़ बहुत कम आएगी, वहाँ पे रखो। तो इस तरह से ये हेल्दी रहेंगे, ठीक रहेंगे, डरेंगे नहीं। और जो केसेस सुनने को आते हैं कि हाँ भी भाग गए डॉग हमारे डर के, वो शायद इस बार कम मिले। तो यही हमारी इस वीडियो बनाने की कोशिश है। तो एक बार फिर से आप सभी दोस्तों को श्री साईं पेट वर्ल्ड की तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हैप्पी दिवाली।